तो बेटा सबसे पहले हम कुछ बेसिक बातें करेंगे कि हार्ट की शेप कैसी होती है। जो हार्ट की शेप होती है बेटा, तो वो होती है जस्ट लाइक ए फिस्ट। हमारी मुट्ठी की जो आकार होता है इस शेप का होता है बेटा हार्ट ये। और ये कहाँ प्रेजेंट होता है? थोरेसिस कैविटी के अंदर। थोरेसिस कैविटी में बेटा हार्ट होता है, ठीक है, लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड। बेटा इसका जो एवरेज वेट होता है वो होता है 300 ग्राम। ओके। और ये क्या है? ये होलो मस्कुलर ऑर्गन है बेटा। ये क्या है? ये होलो मस्कुलर ऑर्गन है ये, जिसका मेन काम क्या होता है? पंपिंग। मेन पंपिंग ऑर्गन ऑफ द बॉडी। बेटा क्या है ये? मेन पंपिंग ऑर्गन। तो इसका काम होता है हमारी बॉडी को, हमारी बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ब्लड। एक बॉडी पार्ट से बेटा ये ब्लड लेता है एंड देन इट ट्रांसफर द ब्लड टू अनदर बॉडी पार्ट, ठीक है। तो इसको हम होलो मस्कुलर ऑर्गन बोलते हैं, पंपिंग ऑर्गन बोलते हैं। तो बेटा मैमल्स के अंदर, बर्ड्स के अंदर इसके 4 चैम्बर होते हैं, ठीक है। 4 चैम्बर में कौन कौन से होते हैं वो 4 चैम्बर? तो बेटा उसके अंदर 2 तो होते हैं ओरिकल, 2 हो गए उसमें ओरिकल, और 2 हो गए वेंट्रिकल्स, ठीक है। ठीक है ना बोर्ड पे ये बिल्कुल ये। तो अब हम डायग्राम बेटा ड्रॉ करते हैं और फिर इसकी वर्किंग समझाएंगे आपको। और बेटा इसमें क्या है? 2 वेंट्रिकल्स है, 2 वेंट्रिकल्स। अब दिख रहा ठीक? तो हम डायग्राम को बेटा ड्रॉ करेंगे। देखो सबसे पहले आपने ये बनाना स्ट्रक्चर इस तरीके से, बिल्कुल इजी वे से बनाएंगे बेटा हम। आप डायग्राम पे फोकस करें, सिर्फ कैमरा इस तरीके से। बेटा ये जो मैंने बनाई है इसको हम बोलते हैं पेरिकार्डियम, ठीक है। दिस इज कॉल्ड पेरिकार्डियम। सबसे पहले ये काम करना आपने, ठीक। उसके बाद कुछ इस तरीके से बेटा आपको आउटलाइन बनानी है इसके अंदर। ये इस तरीके से थोड़ा इसको हम छोटा सा ले लेते हो, ओके। तो बेटा इनके बीच में एक होता है इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक है। तो उसके बाद जो है बेटा ये होता है, दिस स्ट्रक्चर इज कॉल्ड, क्या कहेंगे बेटा इसको? मैंने आपको पढ़ाया पहले ये। तो इसको हम कहेंगे, क्योंकि ब्लड अब यहां से राइट साइड से जो ब्लड होता है बेटा इम्प्योर, इट गोज टू लंग्स। तो यहां से ब्लड जाएगा लंग्स के पास, इसको हम कहेंगे पल्मोनरी एरोटा। पल्मोनरी एरोटा इसको हम बोलते हैं, ठीक है। विद द हेल्प ऑफ pulmonary aorta blood goes to lungs for their purification। तो बेटा ये लंग्स के पास जाएगा, किस काम के लिए जाएगा? प्योरिफिकेशन या ऑक्सीजनेशन हम कहेंगे उसको, फॉर ऑक्सीजनेशन, ठीक है। तो ये रहेगा। और बेटा इस तरफ जो इस साइड में आता है प्योर ब्लड, तो इसको मैं ऐसे दिखाता हूं रेड कलर से, ठीक है। तो प्यारे बच्चों इसको हम कहते हैं, दिस इज कॉल्ड, ये जो एरोटा है रेड कलर दिखाया मैंने बेटा, इसको हम बोलते हैं सिस्टेमेटिक एरोटा। सिस्टेमेटिक, थोड़ा फोकस कर दे पंकज इस पे, फिक्स सिस्टेमेटिक एरोटा,
ठीक है। तो उसके बाद बेटे यहां पर ट्राइकस्पिड वाल होती है साइड में, इस तरीके से वाल होती है, और बेटा इधर भी वाल होती है वाल। तो इस वाल को हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड वाल, ट्राइकस्पिड वाल। इसको हम बोलते हैं बेटे बाइकस्पिड वाल, बाइकस्पिड वाल। एवरीवन ओके? ऑब्वियसली। तो बेटा इसको हम कहेंगे इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक है। तो फिर बेटा यहां से सप्लाई जाती है, दिस स्ट्रक्चर इज कॉल्ड सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा। ये बेटा बहुत ही इंपोर्टेंट पार्ट है इसका हार्ट का, ये इसको कहेंगे हम सुपीरियर वेना कावा, ठीक है बेटा। इसको हम लिख देंगे इंफीरियर वेना कावा। साफ आ रहा है बिल्कुल? तो अब इसकी जो ओपनिंग है सुपीरियर वेना कावा की, वो ये हो गई बेटे। यहां पर जो इंफीरियर वेना कावा है, इसकी ओपनिंग हो गई है ये इधर, ठीक है। तो इधर से राइट पल्मोनरी वेन्स बेटा एंटर करती है इस साइड से, और इन दोनों की जो ओपनिंग होती है बेटा वो ये रही, ठीक है। और ऐसे ही इधर से इसको हम बोलते हैं लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स, तो इसकी ओपनिंग ये रही, ठीक है। तो ये आपके सामने एक बहुत सिंपल और बिल्कुल इजी डायग्राम बेटा बन गया है। आपने ऐसी डायग्राम बनाना है, कई बच्चों को एलिमेंट्री से एनसीईआरटी से डायग्राम बनाने में बड़ी मुश्किल होती है, तो आप लोग डायग्राम को इस तरीके से बनाए, थोड़ा आसान तरीके से बनाए, ताकि आप एग्जाम में बना के आए साफ सुथरा, तो टीचर को भी चेक करने में आसानी रहे और आपको भी आसानी रहे बनाने में। तो बेटा ये जो मैं बना रहा हूं आउटलाइन थोड़ी थोड़ी, तो इसको हम बोलते हैं पेरिकार्डियम। क्या बोलते हैं इसको बेटे? पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम। इट इज द आउटर लेयर ऑफ द हार्ट। तो अब इसकी वर्किंग समझेंगे। ओके, तो बेटा इसकी वर्किंग अभी स्टार्ट करते हैं कि कैसे हमारा हार्ट वर्क करता है ये। तो देखो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सुपीरियर वेना कावा से। बेटा यहां से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो आता है, हमारे जो अपर बॉडी पार्ट्स है, हमारा हेड हो गया, हमारा ये गर्दन हो गया, ठीक है ना, शोल्डर्स वगैरह। तो जब ये ब्लड यहां से आएगा प्यारे बच्चों, तो इसकी ओपनिंग बेटा ये है, तो यहां से ये ओपन होके यहां आ जाएगा। दैट मीन्स यहां पर इकट्ठा हो गया डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। आप इसे फोकस कर सकते हो, साफ दिख जाए ताकि। सेम जैसे ऊपर से आता है बेटा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, नीचे से भी जाएगा सेम ऐसे ही। हमारे जो लोअर बॉडी पार्ट्स है, थाई है, लेग्स है, तो यहां से जो ब्लड जाएगा डीऑक्सीजनेटेड, तो बेटा इसकी ओपनिंग राइट वेंट्रिकल में ही है, तो ये यहां से बाहर आ जाएगा। तो अल्टीमेटली जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है बेटा वो यहां इकट्ठा हो जाएगा राइट वेंट्रिकल के अंदर, और इस पार्ट को हम बोलते हैं राइट वेंट्रिकल। दिस पार्ट इज कॉल्ड राइट वेंट्रिकल, ओ सॉरी, दिस पार्ट इज कॉल्ड राइट ऑरिकल, और इसको हम बोलते हैं बच्चों राइट वेंट्रिकल। ये हो गया लेफ्ट ऑरिकल, और प्यारे बच्चों उसको बोलते हैं राइट वेंट्रिकल, ठीक है। ओ इसको हम लेफ्ट वेंट्रिकल बोलेंगे, फिर गड़बड़ हो गया, कोई नहीं। तो डीऑक्सी ऊपर से भी आया, नीचे भी आ गया, और बेटा वो अल्टीमेटली राइट ऑरिकल में इकट्ठा हो गया, ठीक है। तो उसके बाद जब हार्ट, जब ये इसके दो चैम्बर होते हैं बेटा, इसके दो पार्ट हो गए, ये ऊपर वाला पार्ट हो गया ऑरिकल, नीचे वेंट्रिकल। तो जब ये ऐसे कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो सारा जो ब्लड होता है ऑरिकल का वो नीचे वाले पार्ट में आ जाएगा, ठीक है। और जब ये वेंट्रिकल ऐसे करेगा
तो ब्लड गोज टू पल्मोनरी एरोटा और सिस्टेमेटिक एरोटा एंड देन हार्ट रिलैक्स। तो ऐसे होता है बेटा ये दिस वन। ओके, ऑरिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड ज्वाइंट डायस्टोल। फिर से सुनो, ऑरिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड ज्वाइंट डायस्टोल। ओके, तो अल्टीमेटली जो ब्लड है राइट ऑरिकल से बेटे ब्लड आ जाएगा यहां पे, जब वो ऊपर वाला पार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा। ठीक है, जब नीचे वाला पार्ट जो है वेंट्रिकल ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड जो है इसके थ्रू यहां से इट गोज टू वेयर, इट गोज टू लंग्स फॉर दियर ऑक्सीजनेशन। बेटा साफ होने के लिए, मैं साफ मतलब यहाँ पे ब्लड जो होता है वो होता है डीऑक्सीजनेटेड। तो ये जाता है किस काम के लिए, ऑक्सीजनेशन के लिए। और जब हमारे लंग्स इसको कर देते हैं ऑक्सीजनेशन, तो हमारे दो लंग्स होते हैं बेटा, एक राइट लंग्स एक लेफ्ट लंग्स। तो उसके बाद क्या होता है, जो ये वाली वेन्स हैं इसको कहेंगे बेटा हम, दिस इज कॉल्ड लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स, लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स। ठीक है, और इसको हम बोल देंगे बेटे हम राइट पल्मोनरी वेन्स, राइट पल्मोनरी वेन्स। तो जब ये ब्लड जो है बेटा ऑक्सीजनेशन इसका हो जाएगा, तो जो राइट लंग्स होते हैं वो राइट पल्मोनरी आर्टरी से भेज देंगे, या सॉरी वेन से भेज देंगे ब्लड को, और जो लेफ्ट लंग होते हैं वो लेफ्ट पल्मोनरी वेन से ब्लड को भेज देंगे। ठीक है, तो अब आप ध्यान से देखें, जो बेटा प्योर ब्लड होता है, मतलब जिसको हम बोलते हैं ऑक्सीजनेटेड, उसको मैं रेड से दिखा रहा हूं और उसको दिखाया मैंने ब्लू से। तो यहां से आएगा बेटा प्योर ब्लड। ठीक है, ये आएगा लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स के थ्रू, और इसकी जो ओपनिंग है प्यारे बच्चों वो ये है। तो यहां से बेटा ओपन हो गई, ये इधर आ जाएगा, और जो उधर से आएगा इस वाले साइड से, राइट साइड से, तो उसकी ओपनिंग ये रही। तो यहां से इस ओरिकल में, लेफ्ट ओरिकल में जो ब्लड आ जाएगा, क्या कहेंगे उसको हम, ऑक्सीजनेटेड ब्लड बोल देंगे उसको हम, यहां पर ऑक्सीजनेटेड ब्लड। और मैंने आपको भी बताया था कि जब ये ऊपर वाला पार्ट जो होता है ओरिकल, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो बेटा ब्लड इस इधर का ब्लड जो है वो नीचे आ जाएगा, और इस साइड का कहां पे आ जाएगा, इसे यहां पे आ जाएगा नीचे। इसको बोलते हैं लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है, फिर जब ये वेंट्रिकल नीचे वाला पार्ट बेटा कॉन्ट्रैक्ट करेगा, कॉन्ट्रैक्ट, तो क्या होगा, ये ब्लड जो है ना इट गोज टू, ये जाता है किसके पास, ये जाएगा बेटा बॉडी के पास, क्योंकि लंग्स के पास जा चुका है और अब जाएगा हमारी बॉडी के पास, पूरी बॉडी के पास, विद द हेल्प ऑफ सिस्टेमेटिक एरोटा। तो बेटा ये दो तरह का सर्कुलेशन हो गया, राइट और लेफ्ट। राइट साइड में ब्लड जा रहा है लंग्स के पास, लेफ्ट साइड से ब्लड जा रहा है बॉडी के पास। तो इसी को हम बोलते हैं डबल सर्कुलेशन। मैंने पहली लाइन में लिखा हुआ है, दिस इज कॉल्ड डबल सर्कुलेशन। बेटा ये मैमल्स में होता है, बर्ड्स में होता है, क्योंकि इनके अंदर 4 चैम्बर हार्ट के होते हैं। ठीक है, तो इनके अंदर ये पाया जाता है, इसको हम बोलते हैं डबल सर्कुलेशन। तो प्यारे बच्चों, आप हार्ट की वर्किंग समझ चुके हो, कैसे उसमें डबल सर्कुलेशन होता है वो आप समझ चुके हो। तो उसके बाद अब हम करेंगे हार्ट साउंड्स। तो हार्ट के अंदर 2 साउंड होते हैं बेटा। जो नॉर्मल साउंड हार्ट की वो 2 तरह की है, एक लब होती है, एक होते डप, DUP डप। ठीक है, तो इन साउंड को हम सुन सकते हैं विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप, STETHO, स्टेथोस्कोप। जो डॉक्टर होते हैं बेटा, तो वो विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप वी कैन हियर द साउंड ऑफ हार्ट। तो लब कैसे बनती है, डब कैसे बनती है? तो बेटा पहले हम बात करेंगे लब की, कि लब साउंड कैसे बनी। तो मैं एक लाइन में बेटा इसको फिनिश कर देता हूं। ये बनती है ड्यू टू क्लोजर ऑफ, फॉर्म्ड ड्यू टू क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व, बाइकस्पिड
वाल। इन दोनों वाल के बंद होने से ये आवाज बनती है। क्यों बनती है बेटा? टू प्रिवेंट बैकवर्ड फ्लो ऑफ ब्लड, बैकवर्ड फ्लो ऑफ ब्लड। चलो समझते हैं कैसे। बेटा मैंने आपको बताया था कि पहले ये ऐसे होता है, राइट ओरिकल और लेफ्ट ओरिकल, तो दोनों का जो ब्लड होता है नीचे आ जाता है वेंट्रिकल के अंदर। फिर बेटा ये ऐसे करेगा, नीचे वाला वेंट्रिकल यूं करेगा, ठीक है, तो ब्लड जाता है बॉडी में और लंग्स के अंदर। तो वापस ब्लड ना जाए, तो वापस फ्लो को रोकने के लिए बेटा यहां से जो ये ब्लड था इधर ना जाए वापस। इसको मैं दिखाता हूं, ब्लू पेन से दिखाता हूं कि आप इसे फोकस करो कि यहां से राइट वेंट्रिकल से बेटा राइट ओरिकल में ब्लड वापस ना जाए, ठीक है ना, वापस ना जाए, तो उसको रोकने के लिए ये वाल्व बंद हो जाती है ट्राइकस्पिड। और सेम इधर जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, तो लेफ्ट वेंट्रिकल से लेफ्ट ओरिकल में वापस ब्लड ना जाए, तो उसको रोकने के लिए बेटा दोनों वाल्व झटके से बंद होती है, ट्राइकस्पिड वाल्व और ये बाइकस्पिड वाल्व। तो ये दोनों झटके से बंद हो जाती है टू प्रिवेंट द बैकवर्ड फ्लो ऑफ ब्लड, ठीक है। तो ये आवाज बनती है, इसको बेटा हम फर्स्ट साउंड बोलते हैं हार्ट की। ये होती है फर्स्ट साउंड, फर्स्ट साउंड होती है। लेकिन जो हम सुनते हैं वो सेकंड साउंड सुनते हैं, ठीक है ना। इसकी जो पिच होती है वो थोड़ी लो होती है, इसकी पिच जो है ना इसकी होती है लो पिच, बट इसकी ड्यूरेशन थोड़ी लंबी होती है। लो पिच होती है बट लॉन्ग ड्यूरेशन, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों लब, ओके। तो बच्चों अब हम बात करते हैं डब की। जो डब की साउंड होती है, लब हो चुका है, तो डब, DUP डब। तो बेटा डब की साउंड कैसे बनती है? जैसे साउंड लब बनी थी बेटे उस तरीके से बनती है। तो ये कैसे बनते हैं? ड्यू टू, ये कैसे पैदा होते हैं बेटा? ड्यू टू क्लोजर ऑफ सेमी लूनार वाल्व। बेटा देखो ये रही सेमी लूनार, दिस इज कॉल्ड सेमी लूनार वाल्व, ठीक है ना। आधा चांद, अर्ध चांद इसको बोलते हैं, सेमी लूनार वाल्व। तो ये बंद क्यों होती है? वही बात, टू प्रिवेंट बैकवर्ड फ्लो ऑफ ब्लड। तो इसलिए बेटा झटके से ये बंद हो जाती है, ताकि जो ब्लड ऊपर गया है तो वो नीचे ना आए, वापिस ना आए। तो उसको रोकने के लिए ये आवाज बनती है डब। झटके से बेटा वाल्व बंद हो जाती है, सेमी लूनार वाल्व, ठीक है। तो ये कहलाएगी डब। अब इसको हम सेकंड साउंड बोलते हैं हार्ट की। ये होते हैं बेटा सेकंड साउंड, जिसको हम सुन सकते हैं। तो ये हेरेबल होती है, इसको हम सुनते हैं, इसको हम सुनते हैं हियर, ठीक है। थोड़ी सी जो पिच होती है, इसकी जो पिच वो बेटा हाई होती है, बट जो ड्यूरेशन है वो शॉर्ट है। ड्यूरेशन क्या है इसकी? वो है शॉर्ट। इसके अलावा बच्चों एक और साउंड होती है हार्ट की, मरमर। उसको हम बोलते हैं एबनॉर्मल साउंड, उसको हम बोलते हैं बेटा मरमर साउंड। थोड़ी सी अजीब होती है, ना वो डप होती है ना वो लब होती है, तो उसको हमने नाम दिया है मरमर साउंड। तो इसको हम कहेंगे बेटे इट इज कॉल्ड एबनॉर्मल साउंड ऑफ द हार्ट। एबनॉर्मल साउंड हार्ट की है। कोई भी एबनॉर्मलिटीज हो जाए हार्ट के अंदर तो ये आवाज हमारे को सुनाई देती है, ठीक है।